सो हेलो वेलकम बैक टू मोटर डॉक्टर्स। आज का वीडियो आपके सामने दिख रहा होगा। अपने पास है बेनेली TNT 300। इसके अंदर लगा हुआ है एक्सिल का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। तो इसका साउंड क्या है, कैसा है, आपको अभी समझाएंगे। इसका मज़ा लेते लेते समझाएंगे भाई लोग। तो चलो सबसे पहला गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं। अभी आपको इसका मज़ा दिखाता हूँ भाई। इतना खतरनाक साउंड है ना भाई गाड़ी का। पहले आप साउंड एंजॉय करो। मतलब एक नंबर साउंड है। अगर 300 सीसी की सेगमेंट में इससे अच्छा साउंड कोई और बाइक नहीं दे पाएगी, इतना मेरा मानना है। क्योंकि मैंने योसंग GT भी चलाई, 650 भी चलाई, 250 भी चलाई है और निंजा 300 भी चलाया है। लेकिन इसके जैसा साउंड है ना भाई, किसी मतलब ये तीनों में से कोई भी बाइक के अंदर नहीं है। इसका साउंड इतना अल्टीमेट है। और पिकअप भी चाहिए तो, और साउंड भी चाहिए, अच्छा परफॉर्मेंस भी चाहिए, तो ये गाड़ी परफेक्ट है गाइस। एक नंबर गाड़ी है वो सब चीज़ के लिए। तो इसका साउंड भी आप सुनो। ये कोई कॉपी एग्जॉस्ट नहीं है, ये है एक्सिल का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट, जो भी अप्रोक्स आता है कुछ 28 या 29 हज़ार का एग्जॉस्ट आता है गाइस। तो जितना मतलब पैसा कितना वर्थ है और क्या साउंड आ रहा है वो तो आपके सामने ही है। अभी थोड़ा गाड़ी भगाएंगे और आपको दिखाता हूँ। इतना मतलब इतना स्मूथ साउंड है ना कि क्या ही बताऊँ मैं अभी आपको। थोड़ा सा भी खींचते इसको। एक नंबर 300 सीसी में इनलाइन 4 का मज़ा, जो भी बेनेली 600 में आता है या फिर जो 1000 बाइक्स में आता है, 1000 सीसी बाइक्स में आता है, वैसा साउंड। और वो भी बजट में, मतलब जिसका भी बजट रहता है 2-2.5 लाख, उसमें भी सेकेंड हैंड ये गाड़ी मिल जाता है। इतना मतलब लाजवाब इसका साउंड है। और व्यू भी एक नंबर आ रहा है इधर से। अभी यहाँ से टर्न लेंगे, यू टर्न, उसके बाद और मज़ा आएगा जबकि हम लोग मेन रोड से निकलेंगे। ये तो अपन सर्विस से जा रहे हैं, यहाँ पे गाड़ी इतना मतलब भगाने को मिलेगा नहीं। और आजू बाजू में भी थोड़ा सा आती जाती रहती है। चाचा तो फुल देख रहे थे। अंकल जी पीछे देख रहे हैं। मैं वही बोल रहा था कि इतना बढ़िया साउंड है ना गाइस इसका कि हर एक कोई बंदा पीछे देखता ही है। देखो जो भी रहेगा ना भाई, एक नंबर। मैं बोला था ना, कॉलेज के लड़के लोग में एक अलग ही क्रेज है गाड़ी को लेके। वो लड़का भी पीछे मुड़ के देख रहा था। कॉलेज के लड़के लोग क्या मतलब जो भी यंग एज है, जो 22 से 25 साल की उम्र में, वो लोग का तो यही सपना रहता है कि भाई एक सुपर बाइक चलाएगा या फिर खरीदेगा। तो चलो इधर से आगे से यू टर्न मारते हैं और फिर इसका मज़ा आएगा। इनलाइन 4 सिलेंडर, मतलब इनलाइन 2 है, इनलाइन 4 सिलेंडर जैसा साउंड आएगा। भाई हर कोई बंदा देख रहा है, हर कोई। इतना इतना अच्छा फील आ रहा है ना गाड़ी को चला के। ये देखो आगे से भी भाई लोग पीछे देख रहे हैं। भाई सब लोग घूमेगा जब इसका आवाज़ जब कानों के अंदर जाएगा ना, हर एक बंदा घूमेगा। ये देखो, और उतना ही मज़ा मेरे को भी आ रहा है इसको चलाते चलाते। आई होप इसमें तो मेरा आवाज़ आता रहे, क्योंकि इसके पहले भी एक वीडियो बनाया था, उसके अंदर मेरा साउंड है ना, क्या मालूम गोप्रो का क्या सीन हो गया था, आवाज़ ही नहीं आ रहा था। तो
सिर्फ ऐसा नहीं होना चाहिए, आवाज़ आना चाहिए। इतना मेहनत हो रहा है ये वीडियो के लिए, इतने अच्छे रिएक्शन मिल रहे हैं, तो आवाज़ तो आना चाहिए भाई। इधर हमेशा पुलिस वाले चच्चा रहते हैं, लेकिन अपना नसीब कुछ अलग ही लेवल पे, तो कोई नहीं इधर पे भाई। सामने से भी देखा ना भाई, क्या ही पब्लिक देखते नहीं, मतलब नज़र नहीं रुकती पब्लिक की देखते देखते इसको। 300 सीसी में 1000 का मज़ा है भाई, ये 300 सीसी में। इतना खतरनाक मज़ा मेरे को भी आ रहा है ना इसको दौड़ाने को, मतलब भगाने को, कि क्या ही बताऊँ मैं, मतलब लफ्ज़ों में मतलब बयान ही नहीं कर सकता हूँ। बस मेरा हाथ और मेरे पैर चल रहे हैं, एक्सीलेटर खींच रहा है और गियर शिफ्ट हो रहे हैं भाई। आज के लिए इतना ही, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर मेक श्योर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा ना भाई लोग, तो फटाफट कर दो, ताकि मैं जब भी कोई बाइक रिलेटेड एक अच्छी वीडियोस डालूँ तो फटाफट आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलो ख़त्म करते हैं यहीं पे इस वीडियो को, और मिलते हैं नेक्स्ट किसी ऐसे मज़ेदार वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक यू सो मच।